के साथ सीरत की इब्तदाई किताबों में मौजूद है सीरत हशाम और में भी ये बात मौजूद है कि नबी नबीम की विलादत बात बारह रबी को सोमवार के दिन हुई बाकी जो इख्त रवायात हैं किसी में नौ रबील का जिक्र है और किसी में बाकी तारीखों का जिक्र है तो उस तरफ हम उस वक़्त मतवजो हों जब सही सनत के साथ 12 रबी अव्वल का विलादत बादत का दिन होना साबित ना हो जबकि सही सनत के साथ बारा अव्वल का दिन साबित है कि नबी आई सलाम की इसी दिन विलादत बासहादत हुई अब बाज लोग इसी दिन वफात भी कहते हैं कि नबी आसम की वफात भी इसी दिन हुई है हालांकि ये बात ना दुरुस्त है नबी सलाम की वफात बारह रबील को नहीं हुई नबी अली सलाम की वफात रबी के महीने में हुई है हुई भी पीर के दिन है लेकिन बारह रबी अवल को नहीं हुई विलादत बारा रबी अव्वल को है पीर के दिन है लेकिन वफात है तो पीर के दिन है भी रबी रबी अव्वल के महीने में लेकिन बारह तारीख को उसका होना कतअअ साबित नहीं है क्योंकि बुखारी और मुस्लिम की हदीस में है कि नबी आलाम ने जब हज किया था तो वह मुबारक का दिन था अब हज़िलजा का महीना है उसके बाद मुहर्रम है और फिर सफर है और फिर रबी अव्वल है तो तीन महीनों का फर्क है अगर जुमे के दिन नबी अलीम ने हज किया है तो दिन हम गिनना शुरू करें तीनों महीनों को तीस दिनों का शुमार करें और उसके बाद बारह दिन ऊपर गिने तो रबील की 12 तारीख को सोमवार नहीं आती दूसरी तरफ अगर तीनों महीनों का हम उनतीस का करके देखें तब भी रबी अलवल की 12 तारीख को जब नबी इस्लाम का विशाल हुआ था पीर का दिन और बारह रबी अलवल का दिन नहीं आता इसी तरह दो महीनों को उनतीस का एक को तीस का दो को तीस का एक को उनतीस का तमाम मफरूजें हम सामने रख के और तमाम जो चीजें हो सकती हैं उन तमाम चीजों को सामने रख के अगर हम देखें तो किसी भी सूरत में 12 तारीख को सोमवार का दिन नहीं आता जिससे साबित होता है कि बुखारी और मुस्लिम की आदिश के मुताबिक भी नबी अली सलाम का विशाल हुआ तो रबील के महीने में है हुआ भी पीर के दिन है लेकिन 12 बारह रबील को विशाल होना साबित नहीं है जबकि बारह रबी अलवल के दिन नबी सलाम की विलादत बासादत सही सनत के साथ साबित है इसीलिए पहले तमाम गैर मुकलद ने अपनी किताबों में यही शोर मचाया है यही चीजें लिखी हैं तकरीरों में भी यही कहा है कि इस दिन आपकी वफात है इस दिन आपकी वफात है लेकिन अब बड़े बड़े गैर मुखलदलामा ने भी अपनी किताबों में लिख दिया है कि बारह रबी अव्वल को वफात साबित नहीं है और आले सुन्नत का तो शुरू से यही अकी है और इसी बात को इन्होंने किया है कि आपकी विलादत इख्तियारा रबी को साबित है लेकिन आपकी वफात बारा को साबित नहीं है वफात पीर के दिन हुई है रबील के महीने में हुई है लेकिन बारह तारीख को वफात साबित नहीं है तो आज से कई साल पहले ववेला करने वाले ओला को वो जो दरसे इबरत देने वाले और इसी तरह मुनाजरे का चैलेंज करने वाले आज जब अदीसे सयाह उनके सामने पेश की जाए तो वो खुद मानते हैं कि नबी सलाम की वफात बारा रबील को नहीं हुई इसलिए इस दिन नबी साम का जिक्र खैर करना इजहार मुसरत करना कोई ऐसा अमल नहीं है कि जो शरीयत में ममनू हो शरीत ने इसकी इजाजत दी है जैसा कि कुरने करीम में अल्लाह फरमाता और जो अल्लाह ने आपको खूब चर्चा किया करे क्योंकि पीर के दिन आपकी वलादत हुई और इसी तरह पीर के दिन आपका आपकी वफात भी हुई पीर के दिन ही आप पे कुरने करीम भी नाजल हुआ और जब आपने हिजरत की इतफाकन वो दिन भी पीर का दिन था जिस दिन हिजरत की इब्तदा की वो दिन भी पीर का दिन था और जिस दिन मदीना पहुंचे वो दिन भी पीर का दिन था तो इस नस्बत से पीर के दिन को नबी नबीलाम के साथ बड़ी ज्यादा जो है वो नस्बत हासिल है इसीलिए बुखारी और मुस्लिम की हदीस में आता है कि नबी नबीलाम सोमवार को रोजा रखा करते थे तो अहाबुल नबी ने आपसे पूछा या नबी अल्लाह इस दिन रोजा रखने की क्या वजह है फरमाया इस दिन मैं पैदा हुआ हूं और इसी दिन मुझ पर वही भी नाजल हुई है तो नबी नबीसलाम खुद अपना योम विलादत इस तरीके से मनाते थे कि आप रोजा रखते थे हमें भी यही हुक्म है कि योम विलादत के दिन शरीय की पाबंदी करें शरीयत की पाबंदी में ये वक्त गुजारें नबी सलाम का जिक्र खैर करें महाफिल का इनका करें और दुरुस्त तरीके से जुलूस का जो है वो इंतजाम किया जाए लेकिन हमारे इर्द गिर्द बड़े और छोटे शहरों में जो नए नए काम शुरू हो गए हैं इन कामों से अपने आप को बचाना चाहिए ढोल डमक्का और इस तरह के घोड़ों का नाच और इस तरह के बाकी जो फजूल किस्म के काम शुरू हो गए हैं उनका हमारे नबी की जात के साथ कोई ताल्लुक नहीं है आपने खुद योम विलादत मनाने का तरीका बताया कि योम विलादत मनाना है तो उसको उस दिन रोजा रखो और ये सही हदीस के साथ ये चीज जो है वो साबित है रबी अव्वल के महीने में क्योंकि नबी सलाम का विशाल अकदस भी हुआ इसलिए आज इनशाला नजीज नबी सलाम की चंद वसीयतों के बारे में हम जानेंगे कि आपने अपनी उम्मत को आखिरी लम्हात में क्या क्या वसीयतें की हैं और हम किस हद तक उन वसीयतों पर अमल कर रहे हैं नबी अली सलात व तस्लीम ने जब हज किया तो हज के तकरीबन तीन महीने बाद आपका विशाल हो गया नबी अली सलात तीम ने हज के दौरान साहबा कलाम को जो एक खुतबा दिया जिसे खुतबा खुतबाजिदा कहा जाता है वो इस्लाम का पूरे का पूरा अक्स है कोई आदमी चाहे मैं पूरे इस्लाम के बारे में जानना चाहता हूं कि इस्लाम कैसा दीन है कौन कौन सी चीजें जो है वो इस्लाम के अरकान और इस्लाम का हिस्सा हैं हकूकुल्ला और माशरती तौर पर दीन इस्लाम है क्या तो उस आदमी को चाहिए वो विदा पढ़ ले इन शाह उसके सामने इस्लाम का पूरे का पूरा अक्स आ जाएगा इस खुतबा में आपने क्या फरमाया था नबी था या युहन्नास, इन्न वाहिद, वा वाहिद। ए लोगो, तुम्हारा रब भी एक है और तुम सब एक वालिद हजरत आदम की औलाद हो अजमी जिन वजमी जिन अला अरबी जिन खबरदार किसी अरबी को किसी अजमी पर किसी अजमी को किसी अरबी पर कोई फजीलत हासिल नहीं है वला वलामरा बि तखवा किसी गोरे को काले और काले को गोरे पर कोई फजीलत नहीं है मा सिवाय तकवा के अल्लाह की नजर में इज्जत वाला वो है जो सबसे ज्यादा अल्लाह से डरने वाला है जिसके दिल में खौफे खुदा है इसी तरह नबी सलाम ने इसी खुतबा में फरमाया इन तमाम मुसलमान आपस में बाईबई हैं इस्लाम की वजह से इनका भाईचारा आपस में है एक दूसरे के साथ लेन देन में सलाम दुआ में और ताल्लुक में एक दूसरे को बाइयों का दर्जा दिया जाए तो नबीलाम ये आखिरी वसीयतें नबीलाम के मुसलमान आपस में बाईबी हैं इनको सलूक और इतमान से जिंदगी बसर करनी चाहिए सही बुखारी और मुसलमे में अदीस है नबी सलाम ने कुर्बानी के दिन हज के हज से अगला दिन जो कुर्बानी का दिन था दस दिल हिजा का दिन नबी सलाम ने उस दिन फरमाया बताओ आज दिन कौन सा है साहबा ने कहा दिल दिल में सोचा कि काश हो सकता है नबी सलाम इस दिन का नाम कोई और रखना चाहते हैं इसलिए अर्ज की अल्लाह और उसका रसूल ही खूब जानते हैं फरमाया कि आज कुरबानी का दिन नहीं है अर्ज की हाँ या नबी अल्लाह बेशकुरबानी का दिन है फिर फरमाया ये महीना कौन सा है साहबा ने यह ख्याल किया कि हो सकता है महीने का नाम बदलना चाहते हो इसलिए अर्ज किया अल्लाह रसूल आलम अल्लाह और उसका रसूल खूब जानते हैं तो आपने फरमाया कि क्या ये वाला महीना नहीं है जलीजा का महीना नहीं है अर्ज किया जलीजा का महीना ही है फिर फरमाया कि यह शहर कौन कौन सा है साहबा ने समझा हो सकता है शहर का नाम तब्दील करना चाहते हैं अर्ज किया अल्लाह व रसूल आलम अल्लाह और उसका रसूल ही खूब जानते हैं फरमाया क्या ये बैतुल हराम वाला शहर नहीं है मक्का नहीं है अर्ज किया गया अल्लाह यकीन मक्का है फरमाया जिस तरह आज का दिन वाला है, जिस तरह यह महीना वाला है जिस तरह यह शहर वाला है इसी तरह तुम सब का खून माल आबरू भी एक दूसरे के लिए हराम है हुरमत वाले हैं इज्जत वाले हैं एक दूसरे का खून बहाना माल लूटना आबरू बिगाड़ना इसी तरह तुम्हारे लिए हराम है और हरमत वाला है जिस तरह ये शहर और जिस तरह ये दिन और जिस तरह ये महीना और जिस तरह यह काबातुल्ला जो है ये हुरमत वाला है ये नबी सलात व तस्लीम की आखिरी वसीयतों में से एक वसीयत है कि माल आबरू और किसी का खून जो है उस पर डाका ना डाला जाए इसी तरह नबी सलाम ने फरमाया कि तमाम जाहलीत के रसूम तहता दामी मेरे कदमों के नीचे हैं तमाम जालियत की रसूमा को मैंने खत्म कर दिया उनका किला कमा कर दिया है आखिरी मौजूद का सूद खत्म कर दिया गया है सूदी कारोबार पर ऐसी जरब लगाई कि जिंदगी के आखिरी दिनों में भी फरमाया कि सूदी कारोबार अल्लाह की नजर में नाजायज है और सूदी कारोबार करने से बचो इन्ना रिबल जाहलियती मौजून जाहलीत का सूद खत्म कर दिया गया है बातिल कर दिया गया है और फरमाया सबसे पहले मैं जो सूद खत्म करता हूं वो मेरे अजीम सरदार अब्बास का सूद है अब्बास बड़े कारोबार वाले शख्स थे बहुत सहीदना दौलत रखते थे लोगों को सूद पे पैसे दिए हुए थे जब सूद हराम हुआ तो सूद का लेन देन जब शरीय ने बंद किया उस वक्त नबी अली सलाम ने फरमाया रबल जाहली मौजून जाहलीत का सूद खत्म कर दिया गया है बातिल करार दिया गया है और सबसे पहला सूद जिसे मैं बातिल करता हूं वो मेरे हजरत अब्बास का सूद है अरब जाहलियत में एक दूसरे के साथ लड़ते झगड़ते थे एक खून के बदले कई कई खून करके भी उनका जी नहीं भरता था किसी कातिल कौम के सारे आदमियों को जब तक कत्ल ना कर देते तब तक उनका जी ठंडा नहीं होता था सीने में ठंडक नहीं पड़ती थी इसलिए लड़ाई से लड़ाई जब खून की बुनियाद पर होती तो वो बढ़ती चली जाती कई कई सदियों तक लड़ाइयां होती रहती इसलिए नबी नबीलाम ने फरमाया वमल जाहली मौजूद और जाहलीत का खून भी मेरे कदमों के नीचे आए मैंने उसे बातल कर दिया है और सबसे पहले जिस खून को मैं बादल करार देता हूँ वो इबन रबी आमर का खून है जो मेरे चचाजात भाई थे उनको कत्ल किया गया और उनके खून को मैं माफ करता हूँ ये नबी अलीसलम ने मिसालें भी पेश की और आखिरी वसीयतें भी अपनी उम्मत के सामने पेश की इसी तरह फरमाया कि जानी के लिए पत्थर है और बच्चा जो है वो खामंद के लिए है इसी तरह नबी सलाम ने फरमाया दो चीजें तुम मैं छोड़ के जा रहा हूं अगर इनको थामे रखोगे कभी गुमराह नहीं होगे एक अल्लाह की किताब है और दूसरी सुन्नत नबी जी को तुम्हारे नबी की सुन्नत और तरीका है इन दो चीजों को थामे रखोगे तो कभी भी तुम नुकसान नहीं उठाओगे और गुमराह नहीं होगे एक वसीयत यह भी की कि अगर तुम पर एक नाक कटा हबशी आदमी बड़े होटो वाला काले चेहरे वाला हबशी नसल, अमीर बना दिया जाए तो फिर तुम उसकी अतात करो तमाम नए कामों में उसकी अतात करो अमीर सिखाई इसी तरह नबी अली सलाम ने फरमाया मेरे बाद एक दूसरे की गर्दनें ना काट लग काटने लग जाना और दिन से फिर ना जाना एक दूसरे के साथ लड़ाई झगड़ा शुरू ना कर देना कतलो गारत ना शुरू कर देना इसी तरह नबी अली सलात व तस्लीम जब इसी हज के दौरान जिसमें आपने डेरो वसीयतें फरमाई एक मरतबा जब कैंकरियां मारने की बारी आई शैतानों को तो फरमाया मुझे कैंकरियां चुनकर दी जाए आपको कैंकरियां चुनकर दी गई उस वक्त आपने निशाद फरमाया कि अल्लाह के दीन में गुलूब से बचना ला तलूफी दीन अल्लाह अल्लाह के दीन में गुलूब ना करना अपनी तरफ से चीजें शामिल ना करना तुमसे पहली कौमें इसीलिए बर्बाद हो गई थी उन्होंने अल्लाह के दीन को बदल के रख दिया था नबी बीलीसलाम हज से वापस आते हैं इसी हज के दौरान आप सलाम गुलामों और औरतों के भी भी बयान फरमाते हैं नबी आपके सलाम की आखिरी वसीयत है आखिरी तीन महीनों में, में जो वसीयतें की उनमें से एक वसीयत वे भी है कि बेशक जो तुम्हारे गुलाम है अल्लाह ने उनको तुम्हारे कब्जे में दिया है वो दीन में तुम्हारे भाई है मुश्किल काम अगर उनको दो तो खुद उनकी मदद करो जो खुद खाओ वो उन्हें खिलाओ जैसा खुद पहनो उन्हें पहनाओ इसी तरह मुश्किल काम में उनकी मदद करो औरतों के हवाले से फरमाया कि मैं तुम्हें अल्लाह का खौफ दिलाता हूं औरतों के मामले में कि औरतों पर ओतम ना करना औरतों पर औरतों को मजलूम ना बनाना और उन पर ितम करके अपनी आखबत खराब ना करना अल्लाह अल्लाह फतकुल्ला फिर निशा मैं तुम्हें अल्लाह के औरतों अल्... के मामले में अल्लाह से डराता हूँ और तुम्हें कहता हूं कि औरतों के मामले में अल्लाह का खौफ खाना फिर फरमाया उनके चेहरों पर ना कब्जे में दिया है, उनको वो लिबास पहनाओ जैसा खुद हो, वैसा खाना खिलाओ जैसा तुम खाते हो और उनके चेहरों पर ना मारना ये औरतों के मतलब नबीम ने वसीयत फरमाई इसी तरह जब हाज से वापस पलटे और नबी सलात तस्लीम की तबीयत मुबारक जब खराब होना शुरू हुई तो रसूल सल्लाम में जो शहीद हुए थे उनकी कब्रों पर तशरीफ ले गए और उनको अलविदा कहा उनके लिए दुआएं की इसके बाद नबी अलीसलात तस्लीम गर तशरीफ लाए और घरों में अपनी आजवाज के पास जाते रहे लेकिन जब आखिरी याम थे तो आपने फरमाया ये ख्वाहिश जाहिर की कि मैं आयशा के घर में रहना चाहता हूँ तमाम ने खुश दिली के साथ सईद आयशा के घर में रहना कबूल कर लिया नबी अक्रम सल वसलम जब सईद आयशा के घर में थे और जिंदगी के आखिरी दिन है इसी दौरान बहुत ज्यादा तेज बुखार होता है सईद नब बिलाल की हालत यह है मुख्तलिफ कुं से पानी लाते हैं कि हो सकता है बहुत तेज बुखार है फरमायादमी को जितना बुखार होता है अल्लाह के नबी को डबल बुखार होता है तुमसे ज्यादा अल्लाह के नबियों को आजमाया जाता है फिर नबी मशगूल हो जाती हैं, नमाज बाजमात भी करवाती हैं, लेकिन आखिरी दिनों में नमाज के लिए नहीं जा पाते एक मरतबा सईद नबू बकराओ स नबी अल्लाह वो नमाज नहीं पढ़ा सकेंगे उनका दिल बहुत रकीक है रकीकुल्कल्ब है वो नमाज पढ़ाते हुए जब कुरान की तिलावत करेंगे और आप मौजूद नहीं होंगे तो हो सकता है बेहोश होकर गिर पड़े उनका दिल बड़ा नरम है वो नमाज नहीं पढ़ा सकेंगे फरमाया कि तुम यूसुफ अली सलाम के जमाने की औरत जैसी औरतें ना बनो अबू बकर ही को कहो कि वो नमाज पढ़ाए سيدنا अबू बकर नमाज पढ़ाते रहे एक مرتبہ जहर की नमाज में कुछ तबीयत बेहतर हुई नबी सलाम سيدنا अली और हजरत अब, हजरत अब्बास को अपने साथ लेके उनके कंधों पर हाथ रख के नबीसलाम मस्जिद में तशरीफ लाते हैं मस्जिद में खलबली मच जाती है साहबा नमाज में है लेकिन शौके दीदार में ऐसे लगता है जैसे नमाज तोड़ देंगे नबी नबीसलाम मुसल्ला तक पहुंचते हैं हजरत अबू बकर सदीक नमाज पढ़ा रहे होते हैं साहबा जो है सुबहानल्ला की आवाजें बुलंद करते हैं सईद ना बकर सदीक नमाज में दाएं बाई नहीं देखा करते थे लेकिन जब आवाजें बुलंद हो गई तो उन्होंने दाएं तरफ देखा नबी सलाम तशरीफ फरमा है तो वो पीछे होने लगे नबी सलाम ने उन्हें रोका और उनके बराबर बैठ गए नमाज पढ़ने लगे लेकिन सईद अबू बकर सदीक ने फौरन अपने आप को पीछे हटा लिया जब नमाज मुकम्मल हुई नबी आई सलाम हजरत अबू बकर की इमामत कर रहे हैं और हजरत अबू बकर मुसलमानों सहाबा की इमामत कर रहे हैं नमाज मुकम्मल हो गई फरमाया अबू बकर मैंने कहा था कि नमाज तुम पढ़ाते रहो, अर्ज़ किया, अबू कहाफा के बेटे के बेटे ये लायक नहीं है कि वो अल्लाह के नबी की इमामत करवाए जहां भी नबी अल्लाह होंगे वो खुद इमाम होंगे और मुम्मत उनकी मुक्तदी ही होगी ये नबी अली सलात तस्लीम का इश्क और मोहब्बत थी और अदब कालम था सबू गए हालांकि हटे और जब आपने वजह पूछी अबू बकर क्यों पीछे हटे अर्ज किया अबू के के ये लायक नहीं है कि वो नबी अली सलाम का इमाम बने जहां भी इमाम होंगे नबी सलाह तो तस्लीम ही होंगे तबियत तो मुबारक जब सख्त खराब हुई सहीद आशा के घर में ही थे तो कंबल मुबारक कभी ओढ़ते और कभी तलखी होती तो कंबल उतारते और फरमाते कि अल्लाह ताला तुमो ना को तबाह करे कि इन्होंने नबियों के साथ बहुत बुरा मामला किया जब भी कोई नबी बहुत हो जाता ये उसकी कबर बनाते और उस कबर पर यह इबादत करना शुरू कर देते फिर फरमाया मेरी कबर को तुम ईदगा ना बनाना और मेरी कबर के करीब जो है वो नमाज ना अदा करना मुसल्ला मेरी कबर को ना बनाना और ईदगाह मेरी कबर को ना बनाना इसी तरह नबी अली सलात व तस्लीम की जब विशाल मुबारक का वक्त था दो वसीयतें उस वक्त फरमाई पहली वसीयत यह कि असला असला व मा मलाकत ईमान मुलाजमों के साथ गुलामों के साथ अच्छा सलूक करना और नमाज की पाबंदी करते रहना इसी आखरी दिनों में नबी अली सलाम ने फरमाया ओ बुदू रब ए उम्मत मुस्लिम अपने रब की इबादत करना वसूम शहर कुम और रमजान के महीने के रोजे रखना व पांचों नमाजें पढ़ते रहना आमरकुम और अल्लाह के अहकाम की पाबंदी करते रहना जन्ना तरफ भी इनशाला जन्नत में दाखिल हो गए ये नबीलाम की आखिरी वसीयतें हैं जब अब साल का वक्त आया तो उस वक्त फरमाया असला सला नमाज कायम रखना नमाज कायम रखना, रखना नमाज की पाबंदी करते रहना और गुलामों के साथ उसने सलूक करते रहना तो ये प्यारे नबी खातम की जिंदगी के आखिरी लम्हात हैं और यह नबी अली सलाम की वसीयतें हैं कि सूदखोरी ना करना लड़ाई झगड़ा आपस में ना करना औरतों के हकूक की हिफाजत करना गुलामों के हकूक की हिफाजत करना रमजान के रोजे और पंजगाना नमाजों की पाबंदी करना इसके साथ साथ फरमाया कि जानी के लिए पत्थर और खामन के लिए औलाद है इसी तरह नबी अली फरमाया जाहलीत का खून बहा खत्म और जाहलीत का कहसास खत्म जाहलीत की खून की बुनियाद पर लड़ाई खत्म सूद खोरी खत्म और खुद मिसालें पेश की नबी अली सलाम ने यह भी फरमाया कि कबरों को इबादत गाह बनाया जाए कब्रे जो है वो दुआ की जगह है Ehi. Okay. कब्रों पर दुआ की जाए अपने लिए भी और फौज के लिए भी कब्रें इबादत की जगह नहीं है तो कबूर को सजदा करना यहूद नसारा का तरीका है हमारी शरीयत में कबूर को सजदा किसी शख्स को सजदा जायज नहीं है बल्कि मुस्लिद अहमद की हदीस है कि सदना माज बिन जबर जब यमन से वापस आए तो नबी सलाम को आके सजदा किया आप अली सलाम ने रोक दिया फरमाया माज ये क्या तरीका इख्तियार किया है अर्ज किया या नबी अल्लाह यमन में बड़ों की इज्जत ऐसे ही करते करते फरमाया कसम बखुदा मेरी शरीयत में किसी के लिए सजदा जायज नहीं है अगर मैं किसी को सजदे का हुक्म देता तो बीवी को कहता कि अपने खामन को सजदा करे उस इज्जत की वजह से और उस वकार की वजह से और उस हक की वजह से जो अल्लाह ने खामन को दिया है लेकिन मेरी शरीयत में किसी के लिए सजदा जायज नहीं है तो नबी अली सलाम के ये आखिरी जो अल्फाज और आखिरी कलिमात हैं जिंदगी के आखिरी दिनों में यह जो, जो की हुई वसीयतें हैं ये उम्मत के लिए मशा र और इनमें से सबसे बुनियादी वसीयत जो की है वो ये की है दो चीजें छोड़ के जा रहा हूं पकड़ लोगे गुमराह नहीं होगे एक अल्लाह की किताब है और दूसरी तुम्हारे नबी की सुन्नत है अब मुसलमान होने के नाते हमारा फर्ज बनता है कि हम इन वसीयतों को पढ़ें सुने और इन पर अमल भी करें और इन वसीयतों को अपने लिए मशले राह बनाएं जिंदगी गुजारें इन्हीं वसीयतों के मुताबिक और नबी सलाम के जिंदगी के जो आखिरी लम्हात हैं इनमें की गई वसीयतों को हिरज जान बना लें और इन पर अमल की अल्लाह ताला से दुआ भी करें रब ताला मुझे और आपको अमल की तोफीक महम्मत फरमाए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि सल्लाम की इन की गई आखिरी वसीयतों को हिरज जान बनाकर मशल जिंदगी बनाने की तोफीक मरहमत फरमाए आखर उदावाना अनिलहमद